ये डिस्ट्रिक्ट शोपियान से मैं आपको वीडियो क्लिप दिखा रहा हूँ कितनी तेज़ बारिश हो रही है यहाँ पर। बहुत ही तेज़ बारिश इस टाइम हो रही है डिस्ट्रिक्ट शोपियान के अंदर। आप देखिए बारिश, आप देखिए क्या पड़ रही है यार, क्या अल्लाह रहम कर, ज़्यादा खतरनाक बारिश। इस टाइम यार आप हालत देखिए, बारिश कितनी तेज़ पड़ रही है। मौसम ने एकदम से रुख बदल लिया है, पूरा मौसम चेंज हो गया और बारिश ने दस्तक दी। खतरनाक तेज बारिश हो रही है। तो प्लीज़ इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और बताइए कि कहाँ कहाँ बारिश पड़ रही है इस टाइम। ये डिस्ट्रिक्ट शोपियान की मैं हालत आपको बता रहा हूँ, खतरनाक बारिश तेज़ हो रही है।